इस ये एयर कंडीशन रूम, एसी रूम, समर पैलेस। ये विंडो देख रहे हैं, विंडो के बीच में होलो हुआ करता था, बीच के अंदर पानी भर रहता था, ठंडी चिल्ड रहती थी। उस होलो के चक्कर में आवाज़ रिफ्लेक्शन होके आती है। मैं हलो हलो करके सुनाता हूँ, आइए। यहाँ पर कान लगाइए। क्या नाम बताया था आपने? हाशिम। हाशिम भाई, यहाँ पर काम है। यहाँ से अभी आवाज़ आएगी, वहाँ पे वो वहाँ से बोलने जा रहे हैं। यहाँ पे बहुत अच्छी आवाज़ आ रही है, बिल्कुल साफ आवाज़ आ रही है। देखो कान लगाओ एक बार और यहाँ पे। अब मैं आपको बाहर खड़ा कर दूँगा, अंदर से सिक्का पे। कहाँ पे? अभी दिखा बता। अच्छा, हाँ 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 ये सिक्का देखो मैंने आपको। हाँ। मैं आपको बाहर खड़ा कर दूँगा, बाहर से अंदर से सिक्का फेंकूँगा, बाहर कैच करना है। अच्छा चलिए, आओ। यहाँ पे हम आ जाए। यहाँ पे वीडियो बनाओ, आराम से सिक्का फेंकते हुए। हाँ, वो कहाँ बेटा बेटी? ये अल्लाज आ जा रहा है बेटा। हाँ बेटा देखो, इधर आओ। ये देखो सामने कुछ नजर तो नहीं आ रही ना? नहीं। ये सिक्का मैं अंदर से फेंकूँगा, बाहर कैच। ये सिक्का आर पार है क्या? यहाँ से कुछ नहीं दिख रहा है, यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा है। वहाँ से सिक्का फेंक देना, यहाँ से नजर आ गया। अच्छा हाँ, ये वहाँ से नजर नहीं आ रहा है। ये मुगल टाइम का एग्जॉस्ट फैन बेल्ट है। अच्छा। वो बात फेंक रही ठंडी हवा अंदर लेने के लिए। हाँ। अब मैं आपको कराऊंगा ताजमहल का दीदार और पानी की खाई जंगली जानवर की खाई। अच्छा।